हेलो एवरीवन। खांसी की अगर समस्या है और ये अगर बहुत पुरानी हो गई है, कंटिन्यू बहुत देर तक खांसी आती रहे और उसके बाद सांस लेने में तकलीफ होने लग जाए, सीने में दर्द हो, खांसी के साथ बहुत ज़्यादा बलगम यानी कफ भी बहुत निकलता है, म्यूकस बहुत ज़्यादा निकलता है खांसी में, तो सबसे बेस्ट होम्योपैथी की मेडिसिन है एंटियम टार्ट 30 पोटेंसी में 2-2 ड्रॉप्स दिन में 3 बार और ड्रॉसेरा 30 पोटेंसी में 2-2 ड्रॉप्स दिन में 3 बार 1 चम्मच पानी में ज़रूर लें। बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे।